न्यायालय में गोली चलने की आवाज सुनते ही मचा हडकम। बूंदी में जिला एवं सेशन न्यायालय में गोली चलने की आवाज सुनते ही अभिभाषक सहित अन्य लोग न्यायालय की ओर दौड़ पड़े। देखा तो 2 सुरक्षा गार्ड गोली लगने से घायल हो गए थे। मामले की जानकारी मिलते ही अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक सतनाम सिंह और कोतवाली थाना पुलिस ने मौके पर पहुंचकर घटनास्थल का जायजा लिया। आपको बता दें कि शुक्रवार सुबह करीब 10:30 बजे न्यायालय परिसर स्थित पुलिस गार्ड रूम में गार्ड राइफल की सफाई कर रहा था। राइफल लोडेड होने की वजह से यह हादसा हो गया। शुक्रवार को हथियार प्रशिक्षित यहां निरीक्षण करने के लिए आने वाले थे, जिसकी तैयारियां चल रही थी। सफाई कर रहे कांस्टेबल हरिचरण जाट के हाथ से अचानक राइफल से गोली चल गई। गोली छत से टकराकर ऊपर से नीचे आई तो यहाँ खड़े हेड कांस्टेबल नंद सिंह के कान को छूते हुए हरिचरण जाट के पैर में जा लगी, जिससे दोनों जख्मी हो गए। दोनों को तुरंत जिला अस्पताल ले जाया गया। सूचना मिलते ही अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक सतनाम सिंह और कोतवाली थानाधिकारी महेश जाप्ते के साथ मौके पर पहुंचे और बाद में अस्पताल पहुंचकर घायलों से घटना की जानकारी ली। घटनास्थल पर गोली चलते ही लोगों की भारी भीड़ जमा हो गई। राइफल को चेक करें उस दौरान कोई गोली चली उससे रिटायर्ड कांस्टेबल और नंद सिंह के लिए दोनों अभी ठीक है, ज़्यादा सीरियस बड़ी बंदूक को साफ कर रहे थे, क्या मामला था? जांच के बाद ही पता चलेगा। बड़ी जांच के बाद ही पता चलेगा।